दोस्तों इन्हें तो आप जानते ही होंगे, इनका नाम है आरिफ, जिनकी कुछ महीने पहले हंस के साथ दोस्ती की वीडियो यूट्यूब पर खूब वायरल हो रही थी। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा दिखाऊंगा जिसे देखकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। दरअसल दोस्तों कुछ दिन पहले फॉरेस्ट टीम इस हंस को पकड़कर कानपुर के जू में छोड़ने के लिए लेकर चली गई थी, क्योंकि हमारे भारत में एक हंस पक्षी को घरों में पालना लीगल नहीं है। दोस्तों उसके 1-2 महीने बाद आरिफ भाई इस पक्षी से मिलने कानपुर के जू में गए। दोस्तों शुरू में तो ये पक्षी इन्हें पहचान नहीं पाया, क्योंकि इन्होंने अपने फेस पर मास्क लगा रखा था, लेकिन जैसे ही इन्होंने अपने फेस से मास्क हटाया इस पक्षी ने इन्हें पहचान लिया और इनसे मिलने की खुशी में नाचने लगा। और ये सब देखकर आरिफ भाई की आंखों में भी आंसू आ गए। दोस्तों उसके बाद आरिफ भाई ने इस पक्षी को कुछ खाने के लिए दिया और वहां से चले गए। दोस्तों ये वीडियो देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि और जानवरों की तरह पक्षी भी अपने मालिक के कितने वफादार हो सकते हैं, जो इन्हें कभी नहीं भूलते। दोस्तों एक सच्चे इंडियन होने के नाते आरिफ भाई के लिए एक लाइक तो बनता है। अगर आप आरिफ भाई और इस पक्षी की दोस्ती के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट में 2 शब्द जरूर लिखें।